हाय गाइस, आज देखिए टुडे मॉर्निंग वर्क बाइक में अलार्म सिस्टम वाला फिटिंग किया जा रहा है। मैकेनिक आया है अरविंद केजरीवाल सर। देखिए दिल्ली का क्या है सीएम भूतपूर्व सीएम शराब घोटाला वाला है, बाइक सिस्टम वाला काम कर रहा है। दिल्ली में पूरा डील बनाने वाला। सात सौ बारह खोल रहे हैं। ये चिकन चल रहा है। बनाने के लिए देखिए गाइस, इसको बनाना है। तो फाइनली गाइस हम लोग का जो बाइक अलार्म सिस्टम वाला था जो बन गया। अब देखिए चाबी मेरे हाथ में है और यहाँ से जब मैं दबाऊंगा तो बाइक ऑन होगा। देख लो चालू हो गया गाड़ी और यहाँ से हम बंद भी कर सकते हैं। बंद हो गया। यहाँ से हम लॉक भी कर सकते हैं। उसको कोई टच करेगा तो बच जाएगा। देखिए चोर आ रहा है चोरी करने। देखिए बज रहा है। चालू हो गया अब।